Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आज कम शीत अस्तव्यस्त कर घन कुहुड़ी तेज घन कुहुड़ी नहीं सतर्क सूचना हाई अलर्ट जारी कला पाणीपाग विभाग सेपटे आसूची पुणी एक लघुचाप राज्य हो पारे प्रबल वर्षा जानिबा संपूर्ण अपडेट केउ सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तो निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तेज राज्यर विभिन्न स्थान में घन कुहुड़ी भुवनेश्वर कटक पुरी समेत विभिन्न स्थान में घन कुहुड़ी देखा मिलूचे सेपटे कुहुड़ीर चादर तले ढांकी हो रही पुरी श्रीमंदिर और सूर्य मंदिर तेज घन कुहुड़ी जो दृश्यमान दूरता कमी आगक 50 मीटर देखा कष्टकर हो जाए तो सेपटे आज शीतर प्रकोप कमिया नहीं पूर्वानुमान करिपाग विभाग पुणी उपरमुहा हेबा पारद स्वाभाविक ठारू 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत तापमात्रा वृद्धि पाइबा सहित शीतर परिमाण ह्रास पाइब बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र ते वर्तमान सारा राज्य में सुखिला पाग रही बेले 7 दिन जाए एभली पाग लगी रहिबो उत्तर पूर्व भारत राज्य को ठंडा शुष्क वायु प्रभाव फल शीत लहरी जारी रही सेपटे पुणी आसुचे लघुचाप सेहीपरि पश्चिमांचल प्रभाव में आज राज्य को प्रचुर परिमाण जलीय बाष्पूर्ण वायु प्रभाव बढ़िबो फल तापमात्रा वृद्धि होगा सहित राज्य में शीत कमिबो विशेषकर उपकूल ओडिशार पुरी खोर्धा कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा जाजपुर भद्रक समेत अभ्यंतरण ओडिशार भी तापमात्रा बढ़िबो तेज आज सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा कंधमाल कलाहांडी कोरापुट अनुगुल ढेंकानाल सोनपुर बौद्ध बलांगीर समेत ट्विन सिटी कटक एवं भुवनेश्वर में शीतर प्रकोप अनुभूत हेब ठंडा सहित घन कुहुड़ीर प्रभाव साधारण जीवन यात्रा को अस्तव्यस्त करिवो सेथिपय 5टी जिला सुंदरगढ़ कलाहांडी केन्दुसर कंधमाल और कोरापुट को येलो अलर्ट जारी कर दैछि एसबू जिले में घन कुहुड़ी देखा सहित दृश्यमान दूरता प्राय 50 मीटर तलक खसी आसिबो।